इंसानी जिंदगी की दौड़ का एक अहम सवाल है, कल क्या होगा। और इस मकसद को हासिल करने के लिए इंसान हर मुमकिन जद्दोजहद करता है। मगर इनमें से कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अपनी किस्मत का इन्हिसार एक तोते पर रखते हैं। क्या अब हमारी जिंदगी की किस्मत का फैसला एक तोता करेगा? जानिए फाल के पीछे छुपी सच्चाई का राज एनिमल प्लैनेट के साथ।